नमस्कार दोस्तों, ज्योतिष, हस्तरेखा एवं वास्तु विशेषज्ञ आचार्य पंडित गिरीश बारोलिया के चैनल में आपका स्वागत है। कृपया हमें अपना स्नेह व सहयोग प्रदान करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें। साथ ही अपने आत्मीयजनों के साथ इसे अधिक से अधिक शेयर करें। आपका जीवन मंगलमय हो। लाइक करें, शेयर करें। आचार्य पंडित गिरीश बारोलिया, ज्योतिष, हस्तरेखा एवं वास्तु चैनल। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। नमस्कार, मैं आचार्य पंडित गिरीश बारोलिया। मित्रों, आप सभी के आग्रह से हमने दिनों की जो श्रृंखला चलाई थी उसकी अंतिम कड़ी में आज हम शनिवार के दिन के बारे में आपको जानकारी देंगे। जैसे कि हम हर वीडियो में आपको बताते हैं कि व्यक्ति का जन्म जब होता है तो उसका जन्म समय, जन्म स्थान, नक्षत्र, तिथि, ये सब मायने रखती हैं। कौन से पक्ष में जन्म हुआ, शुक्ल पक्ष में हुआ है कि कृष्ण पक्ष में हुआ है, पूर्णिमा में हुआ है या अमावस्या में हुआ है, इन सब सारी चीज़ों के बारे में इनका जीवन में किसी न किसी रूप में प्रभाव जरूर पड़ता है। इसी प्रकार से दिन का भी प्रभाव पड़ता है। किस दिन व्यक्ति का जन्म हुआ है उस दिन के आधार पर भी व्यक्ति के जीवन में, उसके जीवन में किसी न किसी प्रकार का प्रभाव जरूर पड़ता है। उसी आधार पर ज्योतिष शास्त्र में उनके बारे में बहुत कुछ जानकारी दी गई है। तो आज हम अंतिम कड़ी में शनिवार को जन्म लेने वाले जातकों के बारे में जानेंगे। शनिवार के दिन जो लोगों का जन्म होता है, जो शनिवार का जो दिन होता है वो भगवान शनि का होता है और शनि ग्रह का होता है। तो जिनका जन्म शनिवार को होता है वो कदकाठी के लंबे होते हैं, थोड़े से सांवले होते हैं, जिसे हम गेहुआ कलर बोलते हैं। ये लोग गेहुआ कलर के होते हैं। ये काम के प्रति इनके अंदर उत्साह तो होता है, लेकिन एक क्रोधी स्वभाव के होते हैं। ये अपने कार्य को बड़े अच्छे तरीके से करते हैं, लेकिन लोगों से इनका मिलना जुलना कम रहता है। ये ज़्यादा लोगों से संबंध बनाना पसंद नहीं करते हैं, इसलिए प्राय इनके दोस्त बहुत कम होते हैं। ये बुद्धिमान होते हैं, चतुर होते हैं, पढ़ाई में ये अव्वल होते हैं, लेकिन इनका जो क्रोधी स्वभाव है कभी कभी इनके लिए हानिकारक सिद्ध हो जाता है। प्रेम संबंध के मामले में थोड़े शक की प्रवृत्ति को होते हैं, इसलिए इनका ग्रस्त जीवन हमेशा दुखदायी रहता है, क्योंकि इनके अंदर शक करने की प्रवृत्ति बहुत ज़्यादा होती है। इसलिए इनका वैवाहिक जीवन हमेशा कटुतापूर्ण बना रहता है। स्वास्थ्य के मामले में इन्हें गठिया, कब्ज, जोड़ों का दर्द, सर्दी जुकाम आदि इन्हें ज़्यादा परेशान करते हैं। चोट लगना आदि की इनके लिए संभावना बनी रहती है। कार्य क्षेत्र के मामले में टेक्निकल चीज़ों में लोहे से संबंधित, भूमि से संबंधित, सॉफ्टवेयर इंजीनियर, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इन क्षेत्रों में यदि ये जाते हैं तो उसमें ज़्यादा ये सफलता प्राप्त करते हैं। यदि अपने क्रोध को नियंत्रण कर लें तो निश्चित रूप से इनका जीवन बड़ा सुखद होता है। उपाय के तौर पर इन्हें शनिवार का व्रत करना चाहिए और शनि मंत्र का इन्हें जाप करना चाहिए। और ऐसे लोग यदि नित्य एक माला गायत्री मंत्र का यदि जाप करते हैं तो फिर इनके जीवन में कभी किसी प्रकार की कोई भी कठिनाई नहीं आएगी। इनके पास में धन बहुत आता है, लेकिन ये थोड़े खर्चीले स्वभाव के होते हैं, इसलिए इनके पास में धन संचय करने की क्षमता नहीं होती है। तो हमने जो उपाय बताया
वो यदि उपाय आप करते हैं और आपका जन्म शनिवार को हुआ है और हमने जो बातें बताई हैं वो यदि आपके जीवन में सटीक बैठती हैं तो आप इन उपायों को ज़रूर करें, तो निश्चित रूप से आपके जीवन में खुशियाँ ही खुशियाँ आएंगी। थोड़ा सा संदेह करना कम करें। तो मित्रों, आज इस श्रृंखला की अंतिम कड़ी में हमने आपको शनिवार के बारे में जानकारी दी। यह पूरी श्रृंखला आप लोगों को कैसी लगी हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। और जिस दिन आपका जन्म हुआ है उस दिन के बारे में हमने जो बताया वो आपको कितना सही लगा, कितना सटीक बैठा और कितने आप उससे प्रभावित हुए, ये सब चीज़ें आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएं, ताकि हमारा भी हौसला आगे बढ़े और हम नई नई चीज़ें आपको बताने का प्रयास करें। यदि मित्रों आप लोगों ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और इसी प्रकार अपना स्नेह व प्यार हमें देते रहें, इन्हीं कामनाओं के साथ में कि आपका दिन मंगलमय हो, आप लोग खुश रहें, मस्त रहें। माँ गायत्री की असीम कृपा आप लोगों पर इसी प्रकार बनी रहे, यही हम माँ गायत्री से प्रार्थना करते हैं। एक बात और, लोग अनावश्यक रूप से फ़ोन कॉल करते रहते हैं जिससे हम और हमारा स्टाफ बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। कई लोग तो सुबह सुबह उठते ही साथ जैसे ही उन्होंने यूट्यूब चैनल खोला और कोई वीडियो देखा तो तुरंत उसी समय इतनी जल्दी रहती है कि सुबह 5 बजे 6 बजे ही फ़ोन लगा देते हैं। छोटी छोटी चीज़ों के लिए आप हमसे फ़ोन न लगाया करें। आपको अपने जीवन के बारे में यदि कोई जानकारी चाहिए तो आप हमसे अपॉइंटमेंट लेकर के हमारी जो शुल्क है उसको दे कर के फिर आप अपने जीवन के बारे में पूछ सकते। एक बार ज़रूर हमसे संपर्क करें, आपकी सारी समस्याओं का निदान हम ज़रूर करेंगे। और एक बार हम इतना दावा करते हैं कि आप जब हमसे मिलेंगे हमारे संपर्क में आएंगे तो निश्चित रूप से आप पूर्ण संतुष्ट होंगे। यह हम आपको 100% की गारंटी देते हैं। यह हमें अपने ऊपर विश्वास है, हमारे अपने ज्योतिष के ऊपर विश्वास है। और दूसरी चीज़ एक हम आपको बता दें मित्रों कि ज्योतिषी जो है पढ़ने से नहीं बनता है। जो लोग कापी किताबें पढ़ कर के ज्योतिषी बन जाते हैं वो नीम हकीम खतरे जान जैसे होते हैं। ज्योतिष व्यक्ति के अंदर पैदा होता है, ज्योतिषी जन्मजात पैदा होते हैं। और जब वो ज्योतिषी जन्मजात पैदा होता है और जब वो किसी की कुंडली देखता है और उसके अंदर यदि थोड़ी सी आध्यात्मिक शक्ति भी है और उसके अंदर यदि किसी प्रकार का छल कपट नहीं है तो फिर ग्रह नक्षत्र बात करते हैं उससे और वो बताते हैं कि आप क्या जानना चाह रहे हैं, आपके जीवन में क्या घट रहा है। इसलिए जब हम किसी की भी जन्म कुंडली देखते हैं तो हम उससे कुछ भी नहीं पूछते हैं कि आप किस लिए आए हैं, किस कारण से आए हैं, आप क्या जानना चाहते हैं, क्योंकि आधे से ज़्यादा चीज़ें तो व्यक्ति पंडित को बता देता है कि पंडित जी हमारी बच्ची किसी के प्रेम चक्कर में फंसी हुई है, या हमारा लड़का इंजीनियरिंग कर रहा है लेकिन पास नहीं हो रहा है, या हम बहुत आर्थिक परिस्थिति से गुजर रहे हैं, हमारे बच्चे की नौकरी नहीं लग रही है। तो आधे से ज़्यादा चीज़ें तो आप बता देते हैं। हम कभी भी किसी व्यक्ति से जो हमारा क्लाइंट आता हम उससे कभी कुछ नहीं पूछते। यदि वो बताना भी चाहता तो हम उसे मना कर देते हैं। हम उसकी कुंडली बनाते हैं और उसके पश्चात जो हमें दिखाई पड़ता है वो हम उसको बताते हैं और फिर उसके बाद हम उससे पूछते हैं कि भाई साहब आप क्या जानने के लिए आए हैं, कृपया करके बताएं। तो लगभग हम वो सारी चीज़ें बता चुके होते हैं जो वो जानने के लिए आया था। तो एक बार हमसे संपर्क जरूर करें, लेकिन अनावश्यक फ़ोन कॉल बिल्कुल ना करें। यह हम आपसे हाथ जोड़ करके प्रार्थना करते हैं। बहुत तकलीफ़ होती है, खाना खा रहे हैं तो आपका फ़ोन आ जाता है, किसी क्लाइंट से बात कर रहे हैं आपका फ़ोन आ जाता है और आपकी बात यदि हम काट नहीं बता पाते तो हमें भी दुख होता है। इसलिए छोटी छोटी चीज़ों के लिए आप लोग फ़ोन ना करें। और यदि आपकी कोई समस्या है तो आप कुंडली दिखाएं, पैसा खर्च करें, हर चीज़ फ्री में चाहने की कोशिश ना करें। ये हमारा एक व्यवसाय है, सबका अपना अपना एक व्यवसाय होता है। व्यवसाय के तरीके से चलता है, फ्री में कोई चीज़ नहीं मिलती है। जितनी चीज़ हमें देना है वो हम यूट्यूब चैनल पर आपको देते हैं, उसका आप लोग लाभ उठाएं जो कि आपको फ्री में ही मिल रही है। तो मित्रों, आशा है आप हमारी इस मजबूरी को समझेंगे। हमें आज्ञा दें। नमस्कार। ओम शांति।